आज हमने मंगाया है, ठीक है, मिंत्रा से जॉम्पर्स का ब्लैक कलर का कुर्ता, चिकनकारी का कुर्ता मंगाया है। जिसको भी ऑर्डर कर रहे हैं उसको डायरेक्ट लिंक्स वगैरह नीचे मिल जाएंगे। दोनों चीजें मिली है, कुर्ता और पजामा, दोनों चीजें हैं जो ट्राई करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं अनबॉक्सिंग करने के बाद आपको ऐसी कुछ दो चीजें मिलेंगी। ये हमारा पजामा है, ये हमारा कुर्ता है। जो साइज मैंने मंगाया है इसको ट्राई करके देखते हैं कि ये कैसा रहने वाला है। पहले आपको ये जो अच्छी तरीके से इसकी क्वालिटी वगैरह दिखा देता हूँ कि कैसी इसकी क्वालिटी है। सबसे पहले है जो हम इसका कुर्ता देख लेते हैं। कुर्ते की क्वालिटी, ऐसा कुछ कुर्ता है जो आपको देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं काफी अच्छा कुर्ता है जो आपको दिख रहा है वीडियो में। पास से भी आपको दिखा देता हूँ कि क्वालिटी इसकी कैसे रहने वाली है। पास आके देख सकते हैं तो अच्छी खासी इस पे चिकनकारी का जो वर्क है, ये कुर्ता देख सकते हैं कि इस पे चिकनकारी का वर्क आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे इस पे शीशे थोड़े से लगे हुए हैं, बाकी जब वेयर करूंगा तो असली ग्रेस आपको तब पता लगेगी। फिलहाल आप अभी इसमें ऐसी देखिए। उसके बाद है जो हम इसको पजामे की क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी इसमें दिख रही है। प्योर कॉटन में हमको देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे पजामा है और ये कुर्ता है। तो अब दोनों चीज़ों को